हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि अगर आपको व्हाट्सएप के नोटिफ़िकेशन साउंड में अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है, यहाँ पर आपको व्हाट्सएप में नोटिफ़िकेशन यहाँ पर साउंड सुनाई नहीं देता है, ठीक है? या तो फिर आपको नोटिफ़िकेशन साउंड ही नहीं आता है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके बारे में यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप लोगों को यहाँ पे अपने फ़ोन में यहाँ पर सेटिंग को ओपन कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को एप्लीकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा या तो फिर ऐप्स करके लिखा रहता है। तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करें और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च बार देखने को मिलेगा, तो सर्च बार में क्लिक करें और दोस्तों यहाँ पे आपको व्हाट्सएप लिखना है। तो इस तरीके से व्हाट्सएप लिखें, फिर व्हाट्सएप के ऐप को आप यहाँ पर ओपन कर लें। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन आता है, तो नोटिफिकेशन में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन आ रहा है ना, इसको आप लोग सबसे पहले इनेबल कर लें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद यहाँ पर आपको जो है पूरा बैक आ जाना है, ठीक है? और उसके बाद यहाँ पर आपको ना जैसे ही आप लोग व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन को ऑन करेंगे तो नोटिफिकेशन आने लगेगा। अब यहाँ पर दोस्तों कई बार क्या होता है कि यहाँ पर हो सकता है कि आपने मैसेज जो साउंड है वो सेटिंग नहीं किया हो। तो हो सकता है कि आपने जो मैसेज टोन होता है ना उसमें सेटिंग नहीं किया हो कोई अच्छा सा आप यहाँ पर मैसेज टोन आप लोग यहाँ पर डाउनलोड कर दें और उसको सेटिंग करें, ठीक है? तो इसके लिए आपको चेक करने के लिए आपको सेटिंग को ओपन करना है और यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन में जाना है। फिर दोस्तों यहाँ से आप लोग नोटिफिकेशन वॉल्यूम को आप चेक कर सकते हैं कि आपके फ़ोन का नोटिफिकेशन वॉल्यूम क्या है। तो इस तरीके से चेक कर लें और उसका जो आवाज़ है ना उसको फुल कर लें, इस तरीके से। तो अब यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं।